यह गाय बहुत मेहनती है, दिन भर खनती रहती है और बहुत केले का मेहनती खेती है। करती है और उसमें पानी डालती है। धीरे धीरे केले का पेड़ बड़ा होता चला वाह। जाता है, लेकिन एक दिन एक हरामी भालू खेत में आ जाता है और केले तोड़कर बर्बाद सब करने लगता बर्बाद है। कर तभी दिया। गाय आती है, भालू से लड़ने लगती है, लेकिन भालू ताकतवर होने के कारण गाय को बहुत उठाकर बुरा पटक हुआ। देता है और गाय पुलिस स्टेशन फोन करके पुलिस बुलाती है। पुलिस आती है, गाय पुलिस को सारी बात बताती है। पुलिस गाय की बात मान लेते हैं गिरफ्तार और कर भालू लिया। को हथकड़ी पहनाकर जेल ले जाते हैं। यह क्या, आपने इस अच्छा गाय के हुआ। लिए अभी तक एक गाय